देखो जी, साल नया तो माल नया, बना के खाने का। ठंडी का मौसम भी तो है। मैं आज बना रहे तिल के लड्डू, इंडिया फेमस। किधर सॉफ्ट बनता तो किधर हार्ड बनता, पर बनता सब जगह। सबसे पहले हिसाब किताब करने का, जितना तिल ए मेरा दिल उतना ही गुड़ लेने का। ओनली 2 इंग्रेडिएंट। पहले तिल को 2-3 मिनट रोस्ट करने का, फिर गुड़ लेने का, उस पे 1 चम्मच घी डालने का। घी भी ऑप्शनल। फिर हमारा ये सारा गुड़ को 10 से 12 मिनट तक मीडियम हाई फ्लेम पे चलते रहने का। फिर थोड़ा सा ठंडे पानी में डाल के चेक करने का। अगर तुमको थोड़ा कड़क थोड़ा नरम लगेगा ना तो हो गया। फिर उसमें वो रोस्ट किया हुआ तिल डालने का। हाँ, पर गैस को बंद करने का, उसके बाद ही मिक्स करने का। ये तो हमारा रेडी हो गया और दिखता भी अच्छा। आप लोगों का फेवरेट खाना आज इस पे कमेंट करो। जो भी कमेंट आएगा ना, मैं एक एक करके बनाएगा। अभी तुम लोग घर का सारा मजदूर लोग को बुलाने का और सबके हाथ में थोड़ा थोड़ा घी लगाने का। फिर